Here you can see two flowers. These two flowers are of papaya, and we don't know that which one is the male flower and which one is the female flower. Okay, so before that you must know that papaya plant grows in three sexes. That means it is a trioecious plant, and it produces male, female and hermaphrodite flowers. The male produces only pollen and it never bears the fruit, or it never converted in fruit. The female produces small and inedible fruits unless they are pollinated, and the hermaphrodite can self-pollinated since they contain both male and female parts. And mostly the hermaphrodite flowers, they are used, or hermaphrodite jo plants hote wo use kiye jate for commercial purposes. Okay, so here we will see now what is the difference between both the flowers. So here the small one that you are seeing here, it is the male flower, and this larger one is the female flower. Okay, so what is the difference? Here you can see this male flower, it is tubular. Okay, it is tubular. Its stalk is tubular here. Why it is so? Because of fusion of these petals. पेटल्स फ्यूज हो गई है, इसलिए ये ट्यूब के फॉर्म में आपको यहाँ पर इसका नीचे वाला जो पार्ट है वो दिख रहा है. ओके, इट इज स्लेंडर. इसका जो बर्ड होता है वो स्पून के शेप का होता है. आई विल शो यू. हियर यू कैन सी दीज आर ऑल मेल फ्लावर्स. यू कैन सी हियर, दिस इज मेल फ्लावर, दिस इज ऑल्सो मेल फ्लावर, एंड दीज ऑल द बर्ड्स विल फॉर्म द male flower. Okay, you can see here its shape is just like a spoon. Okay, and you can see these birds in the form of a cluster. ये cluster के form में बिल्कुल जो leaf का axial part होता है वहां पर ये grow होते हैं. These female flowers, they also grow at the axial part of the leaf. है ना, axial leaves पे ये leaf के base पे ये grow होते हैं. But difference is male flowers grow in clusters, but जो female flower होता है वो single या फिर इसका जो base होता है वो सीधे जो है stem को attached होता है. Okay, so this is the difference. Then what are the other differences? Let's see. Here the petals are fused. मैंने आपको पहले ही बताया इसके बारे में. Petals जो होते हैं इसके fused होते हैं. You can see here. And it contains only anther. इसमें आप सिर्फ anther देख सकते हो. There are no ovaries, है ना? And there are no ovaries. That's why it cannot develop into a fruit. Okay. Now I'll show you the inside part of this. Let's cut it. इसको हम कट करते हैं तो हमें आगे पता चलेगा. So if we'll cut its tubular part, then you can see here. Now here you can see clearly, these are the stamens. These are stamens are there, and these are the anthers at the top. Here you can see the anthers. Okay, this one yellow part, you can see this is the anther. Okay, this one is anther attached to the filament. Okay, so this is the male flower. Okay, there is no ovary here. Suppose ovary is there, it is not functional. Here you can see this part. Okay, here this small part is there. You can see here, this is the ovary. Sometimes it is there, but it is not the functional part. Okay, so this is male flower. Then let's see the female flower. I have its bud here. You can see this is the stalk of the, or base of the bud. It is directly attached here. You know, this one is the small bud. ये छोटी bud है और ये थोड़ा
ग्रोन अप है, इसकी ग्रोथ हो चुकी है। ओके, तो ये बड है, इसको हम थोड़ा सा कट लगाते हैं और सिंपली इसके हम अगर पेटल्स रिमूव करते हैं तो वो हमें कैसे दिखेगा अंदर से। सो लेट्स रिमूव द पेटल्स। So that you can see the ovary. Okay, here it is. Okay, so this is the ovary, you know, and you know the parts of the female reproductive part, that is pistil, it is stigma, here upper part. दिस वन टॉप जो है इसका, यह है स्टिग्मा, देन स्टाइल एंड ओवरी। ओके, यू कैन सी द बिगर वन हेयर, यू कैन सी क्लियरली दिस आर द पेटल्स, दिस इज द फीमेल फ्लावर। इसके जो शेप होता है इट इज कोनिकल, बर्ड का जो शेप था इसका कोनिकल होता है, मैंने भी आपको दिखाया था, है ना, कोनिकल शेप में होते हैं बर्ड्स। इनके पेटल्स जो होती है वो फ्री होती है, दीज आर द फ्री पेटल्स, है ना, फ्लावर में पेटल जो है वो फ्री होती है। इसमें हमने देखा मेल फ्लावर में ये फ्यूज्ड होती है, दीज आर फ्यूज्ड पेटल्स, बट हियर दिस पेटल्स आर फ्री। देन इट हैज अ लार्ज ओवरी, ओवरी इसका बड़ा होता है, एंड द प्रोमिनेंट स्टिग्मा, ये जो आप ऊपर देख रहे हो दिस इज द स्टिग्मा। ओके, हियर देर आर नो स्टैमेंस बिकॉज इट इज अ फीमेल फ्लावर and it does not form fruit unless it is pollinated, जब तक pollination नहीं होगा इसमें जो है fruit develop नहीं होगा। okay, तो ये है female flower, इसको हम थोड़ा सा अंदर से कट करके देखते हैं ovary को। आप देख रहे होंगे जैसे ही मैं इसको कट कर रही हूँ इसमें से एक white color का liquid आ रहा है बाहर, तो that is latex, papaya के plant में latex होता है। आप चाहे इसका leaf तोड़ो या फिर आप इसका फ्रूट कट करो या फिर स्टेम कट करो, आपको उसमें से लैटेक्स मिलेगा जो कि एक मिल्की चिपचिपा सा लिक्विड होता है। ओके, सो लेट्स कट दिस ओवरी, व्हाट इज देयर इनसाइड। वाओ, हियर यू कैन सी, here you can see these are the ovules, small ovules are there, बिल्कुल छोटे छोटे pearl जैसे इसमें से दिख रहे हैं आपको, है ना, and these ovules become the seeds, okay, after fertilization these ovules become seeds and this ovary becomes the fruit, ये ovary जो है वही fruit बनती है, जो papaya हम खाते हैं वो actually ovary है इसका। okay, तो आपने देखा अभी दोनों जो फ्लावर्स है उनमें क्या डिफरेंस होता है। वन मोर फ्रूट आई हैव हियर, यहाँ आप देख सकते हो ये थोड़ा हम कह सकते हैं कि ग्रोथ इसकी हो चुकी है थोड़ी सी, इसके पेटल जो है वो ड्राई होने लगे हैं। हमने पढ़ा है कि फर्टिलाइजेशन के बाद जो पेटल्स हैं बाकी जो फ्लावर के पार्ट्स होते हैं वो ड्राई होके फॉल ऑफ हो जाते हैं और सिर्फ ओवरी जो है इट बिकम्स द फ्रूट। इसको भी हम थोड़ा कट करके देखते हैं, इसको हम ऐसे कट लगाते हैं। ओके, सी हियर यू कैन सी दिस इज द ओवरी इन टू पार्ट्स एंड यू कैन सी द ओवल्स इनसाइड, ओवल्स दिख रहे हैं आपको। ओके, तो इस तरह से हमने दोनों फ्लावर्स देखे, मेल एंड फीमेल फ्लावर। देन व्हाट अबाउट द हर्मेफ्रोडाइट फ्लावर, हर्मेफ्रोडाइट फ्लावर जो कि जिसमें दोनों पार्ट्स होते हैं मेल एंड फीमेल पार्ट्स, उसमें जो बड होती है वो सिलेंड्रिकल होती है और इसके पेटल जो होते हैं वो फ्यूज्ड होते हैं बेस पे। सो हियर यू कैन सी दिस इज द हर्मेफ्रोडाइट फ्लावर ऑफ पपाया प्लांट एंड इट इज हर्मेफ्रोडाइट मीन्स इट हैज बोथ male and female reproductive parts, as you know. Here you can see the stamen, it has anther and filament,
this yellow part is anther and lower stalk is the filament, नीचे जो part है वो है filament and tubular. So this is the male part, ये male reproductive part है flower का. Then इसका जो female reproductive part है वो है ये pistil, जो ovary, stigma और style से बनता है. तो ये है ovary, this is the ovary. This one is the topmost part, you can see here, this is the stigma and here it is the style. So style, stigma and ovary. जैसा हमने उसमें देखा था फ्लावर में, इसका जो ovary होता है वो बड़ा होता है, large होता है. So this is the hermaphrodite flower. Here you can see, this is the papaya plant with मेल फ्लावर्स. तो ये मेल प्लांट है जिसमें आप देख सकते हो सिर्फ और सिर्फ जो है मेल फ्लावर्स ग्रो होते हैं. ओके, नाउ नेक्स्ट यू कैन सी हियर, दिस इज़ द पपाया प्लांट विच इज़ फीमेल प्लांट. यहाँ पर सिर्फ जो फीमेल फ्लावर्स है वो ग्रो हो सकते हैं. अब यहाँ आप देखो इसका जो पोजिशन है फ्लावर का वो है यहाँ पर, है ना, जहाँ पर जिसको हम एक्सियल जो लीव्स होते हैं यहाँ ये ग्रो होते हैं. जहाँ से लीफ ग्रो होता है वहीं से ये फ्लावर जो है वो ग्रो होता है. लेकिन ये सिंगल है, आप देख सकते हैं सिंगल फ्लावर इज ग्रोइंग देयर, है ना, सिंगल या फिर टू थ्री फ्लावर्स जो हैं, टू थ्री बर्ड्स कैन ग्रो देयर. ओके, और अगर हम मेल प्लांट देखते हैं तो यू कैन सी हियर दीज आर द फ्लावर्स, दे आर ग्रोइंग इन द क्लस्टर्स. ये जो है क्लस्टर्स में ग्रो हो रहे हैं यहाँ पर, है ना, अभी हमने देखे थे. हियर आई वॉन्ट टू टेल यू वन इंटरेस्टिंग थिंग अबाउट द पपाया प्लांट. विथ राइज इन टेम्परेचर, जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता है, टेम्परेचर में राइज होता है, तो मेल ट्री मे बिकम अ हर्माफ्रोडाइट. मेल ट्री जो होता है वो हर्माफ्रोडाइट बन सकता है विथ फंक्शनल पिस्टिल. उसका पिस्टिल फंक्शनल हो जाता है और वो जो है हर्माफ्रोडाइट बन जाता है. एंड ट्री कैन बी पॉलिनेटेड एंड इट कैन प्रोड्यूस द फ्रूट. वो ट्री पॉलिनेशन कर सकता है और वो फ्रूट्स जो है वो प्रोड्यूस कर सकता है. यू कैन सी हियर दीज आर द पपाया प्लांट्स. तो जैसे मेल ट्री जो है वो अपना सेक्स चेंज कर सकता है, इन द सेम वे जो फीमेल होती है ना, फीमेल प्लांट्स होते हैं लाइक मेल पपाया, फीमेल में स्विच टू द मेल ड्यूरिंग द हॉट वेदर. तो हॉट वेदर कंडीशंस में ये जो जेंडर एक्सचेंज होता है वो हो सकता है यहाँ पर. एंड ऑल्सो वन थिंग, फीमेल कैन चेंज और फीमेल कैन प्रोड्यूस मेल फ्लावर्स आफ्टर बी हेडिंग. ना वॉट इज बी हेडिंग? बी हेडिंग का मतलब होता है ट्री को ऊपर से कट कर देना. जैसे ट्री का ऊपर वाला पार्ट होता है जहाँ पर लीव्स आते हैं, तो अगर हम उसको कट कर देते हैं तो अगर वो मेल प्लांट है तो इट कैन बिकम अ फीमेल प्लांट, और फीमेल प्लांट है तो इट कैन बिकम अ मेल प्लांट. तो इस तरह से जो है उनमें ये जेंडर चेंज हो सकता है. सो दिस इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, है ना, वेदर कंडीशन जो होती है उसके ऊपर ये डिपेंड करता है. ओके, सो हियर वी हैव फिनिश्ड दिस टॉपिक. आज का टॉपिक था हमारा मेल एंड फीमेल फ्लावर्स, मेल फीमेल एंड हर्माफ्रोडाइट फ्लावर्स ऑफ द पपाया प्लांट. विल मीट अगेन सून इन आवर नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर, बाय बाय.